हेलो एवरीवन। इस टाइम दिल्ली और आसपास के सभी जगहों पे चल रहा है मॉनसून। मॉनसून के साथ आता है सीजनल फ्लू। और इस बार का सीजनल फ्लू ऑर्डिनरी नहीं है। इस बार आपको अटैक कर रहा है इन्फ्लुएंजा H3N2 टाइप ए वायरस। तो यूजली वायरल फीवर जो है वो 3 to 4 डेज तक लास्ट करता है, पर इन्फ्लुएंजा वायरस जो इस बार स्ट्रेन आया है H3N2 इज लास्टिंग फॉर मोर देन 7 to 10 डेज। इसके अलावा बाकी के सिम्टम्स वही है, कफ, सोर थ्रोट, बॉडी एक्स एंड फटीग। कुछ कुछ पेशेंट्स को डायरिया की भी कंप्लेंट हो रही है। तो अब ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? वापस अपने कोविड टाइम पे जाना चाहिए जब हम सारे प्रिकॉशंस फॉलो कर रहे थे, और वही सेम प्रिकॉशंस हमें अभी भी फॉलो करने हैं, विच इज मेंटेन सोशल डिस्टेंसिंग। ओवर क्राउडेड जगहों पे आपको नहीं जाना या अवॉइड करने की कोशिश कीजिए। अपना मास्क हमेशा पहन के रखो। हैंड वॉशिंग और सैनिटाइजेशन पे ज्यादा ध्यान दीजिए और अपनी वैक्सीनेशन जरूर लगवाइए। तो जितने भी हेल्दी एडल्ट्स हैं उनके लिए होम बेस्ड सपोर्टिव ट्रीटमेंट ही सफिशिएंट है। आपको घर पे रहना है, रेस्ट करना है, हाइड्रेटेड रहना है, बहुत सारा फ्लूइड इनटेक कीजिए। और इसके अलावा कभी भी फीवर आ रहा है तो पैरासिटामोल टैबलेट इज सफिशिएंट। सिंस इट्स अ वायरल इन्फेक्शन तो हमें एंटीबायोटिक्स की जरूरत नहीं है अनटिल अनलेस कि कोई सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन आपको अटैक नहीं कर रहा है। फॉर हेल्दी एडल्ट्स जो पैरासिटामोल की 650 mg की टैबलेट्स आती हैं वो आप हर 6 से 8 घंटे पर रिपीट कर सकते हैं। ध्यान रखना है कि मैक्सिमम डोज इसकी 4 ग्राम है, इससे ज्यादा एक्सीड नहीं करना। डॉक्टर के पास किसको आना है? जितने भी हाई रिस्क पेशेंट्स है, प्रेग्नेंट फीमेल, सारे बच्चे, या घर में अगर कोई 65 ईयर्स से ऊपर के लोग हैं एल्डरली। और अगर आप खुद एस्थमेटिक हो, सीओपीडी के पेशेंट हो, डायबिटिक हो या हाइपरटेंसिव हो तो डेफिनेटली आपको डॉक्टर के पास आना ही आना है। इसके अलावा वो पेशेंट्स जिनको हाई ग्रेड फीवर 3 दिन से ज्यादा हो गया, उतर नहीं रहा, या सांस लेने में तकलीफ हो रही है, चेस्ट पेन हो रही है, या आपको साइंस ऑफ डिहाइड्रेशन है, तो आपको डेफिनेटली अपने डॉक्टर के पास जाना ही जाना है।